भारतीय नौसेना ने कमर्शियल जहाजों पर हमलों के मद्देनजर अपनी तैयारियां बढ़ा दी हैं। जी हां, नेवी ने इलाके में अपनी डिफेंस पावर मजबूत करने के लिए युद्धपोत आईएनएस मोमुरगांव, आईएनएस कोची और आईएनएस कोलकाता को तैनात किया है। अधिकारियों ने बताया कि लंबी दूरी के समुद्री टोहरी विमान P-8I को भी लगाया गया है। शनिवार को पोरबंदर से लगभग 217 समुद्री मील की दूरी पर 21 भारतीय चालक दल के सदस्यों वाले कमर्शियल जहाज पर एक ड्रोन हमला किया गया था। इसके बाद भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल ने जहाज को सहायता मुहैया कराने के लिए कई पोत तैनात किए। नेवी की ओर से कहा गया है कि शिप पर भारत के पश्चिमी तट के पास ड्रोन हमला हुआ था। हालांकि ये अटैक कहां से हुआ और इसके लिए कितनी मात्रा में विस्फोट का इस्तेमाल किया गया, ये फॉरेंसिक व तकनीकी जांच के बाद ही पता चल पाएगा।